मेरा 20 बीघा खेती है। ये खेती करने के लिए ट्रैक्टर नहीं मिल पा रहे थे, समय पे खेती नहीं होती, आई में भागना पड़ता है, उससे पूछना पड़ता है कि तू मांग दे, ये कर दे, वो कर दे। ट्रैक्टर की बात हुई, सौदा हुआ और एलंग की फाइनेंस वाले से बात हुई।